نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم یہ سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ ہے. سود کے حوالے سے، ربا کے حوالے سے یہ قرآن پاک کی بنیادی آیت اور تعلیم اسی میں موجود ہے. فرمایا کہ الذین یأکلون الربا، جو لوگ سود کھاتے ہیں، لیتے دیتے ہیں، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، قیامت کے دن وہ ایسے اٹھیں گے جیسے کہ وہ آدمی کے جس کو جن اور شیطان چمٹ جائے، وہ مخبوط الحواس ہو کے ٹکرے مارتا ہے. ذالک بانہم قالوا، یہ سزا ان کو اس لیے ملے گی کہ انہوں نے یہ کہا تھا سود خوروں نے، انما البیع مثل الربا، کہ خرید و فروخت، تجارت بھی سود کی طرح ہی ہے. واحل اللہ البیع وحرم الربا، خرید و فروخت اور تجارت کو اللہ نے حلال قرار دیا ہوا ہے. وحرم الربا، اور سود کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے. حلال اور حرام ایک طرح نہیں ہو سکتے، برابر نہیں ہو سکتے. فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا، جس کے پاس اللہ کی طرف سے نصیحت آ گئی، اللہ کا حکم پہنچ گیا، فانتہا وہ رک گیا، باز آیا سود کھانے لینے دینے سے، فلہ ما سلف، جو پہلے ہو چکا ہے حکم آنے سے پہلے وہ معاف ہے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، اور اس کا معاملہ اللہ کے سپرد تھا جو پہلے ہو چکا ہے. وَمَنْ عَادَ، اللہ کا حکم آنے کے بعد، سود کو حرام قرار دینے کے بعد بھی پھر دوبارہ سود خوری کی طرف لوٹے، فرمایا کہ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، وہ جہنمی ہیں، جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے. آخر میں سورہ بقرہ کے اختتام پہ یہ آیتیں موجود ہیں. اسے آگے چل کے پھر فرمایا اسی سود کے بارے میں سورہ بقرہ میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا، سود کا جو حصہ ابھی رہتا ہے کسی کے ذمے تمہارا اسے چھوڑ دو. ان کنتم، اگر تم مسلمان ہو، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، فرمایا کہ اگر تم ایسا نہ کرو، سود کا جو حصہ تمہارا کہیں کسی کے ذمے اس سے دستبردار نہ ہو جاؤ، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ رسول کے ساتھ اعلان جنگ ہے تمہارا، اور آج تک یہ جنگ کو جیت نہیں سکا. وَإِن تُبْتُمْ، اگر تم توبہ تائب ہو جاؤ، فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تمہارے لیے تمہاری اصل رقم ہوگی، تمہیں مل جائے گی اصل رقم، سود نہیں. لا
ला तज़लिमून वला तुज़लमून, न तुम किसी पर जुल्म करो न तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म करे। तुम किसी से सूद लेते हो तो तुम जुल्म कर रहे हो, तुमसे कोई सूद लेता है वो तुम पर, फरमाया न सूद देना है ना लेना है। देखिए इतनी वाज़ह चीज़ें कुरान पाक में। और फिर याद रखिए मुस्लिम शरीफ में सही हदीस है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लअनल्लाहु आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदैहि। फरमाया कि मुस्लिम शरीफ जिल्द सन, फरमाया कि अल्लाह की लानत है सूद खाने वाले और खिलाने वाले पर, अल्लाह की लानत है सूद खाने वाले सूद खिलाने वाले पर। आकिले खाने खिलाने से मुराद लेने देने वाले, क्योंकि आदमी लेता देता है किसके लिए, अपने दाल रोटी के इंतज़ाम के लिए। सारे तनख्वाह क्यों लेता है, ताकि दाल रोटी का खाने पीने का इंतज़ाम हो जाए। फरमाया वकाती बहूँ, जो बंदा सूद की दस्तावेज लिखता है उस पर भी खुदा की लानत, वशाहिदई ही, और जो सूदी लेन देन में गवाह बनते हैं उनके ऊपर भी खुदा की लानत। अब देखिए खुदा की लानत के क्या माने हैं। खुदा की लानत का मतलब यह है कि खुदा की रहमत से दूर होना। क्या होना? खुदा की रहमत से दूर होंगे तो कैसा होगा, जैसे पाकिस्तान का हुआ है। हम खुदा की रहमत से इसलिए सूदी निज़ाम चल रहे। मैं ये रिबा और सूद के बारे में क्यों अर्ज़ कर रहा हूँ आज, सिर्फ इसलिए कि छोटी सी, देखिए बड़ी बड़े गंभीर जो है ना मसाइल हैं, परेशानियाँ हैं, आपस में दस्त गरीबान हैं सारे। तारीकी ही तारीकी नज़र आ रही है, लेकिन इस तारीकी में एक छोटी सी रोशनी नज़र आई कि वफाकी शरीय अदालत ने फैसला दिया था सूद के बारे में 27 रमज़ान को। आपको याद होगा मैंने उस दिन भी बयान किया था, और उसके पसे पर्दा याद रखिए ये 1990 से लेके ये कोशिशें हैं, ऐसा नहीं कि एक दिन में ये काम हुआ है। 1990-91 से लेके ये कोशिशें जद्दोजहद जो ना अदालती जंग जारी है। आप अंदाज़ा लगाएं कितनी मेहनत हुई है और मुसलमानों ने कितनी मेहनत की इसके ऊपर। बड़ी खुशी हुई थी कि ये एक अदालती फैसला आ गया, पहले भी आ चुका था, फिर सुप्रीम कोर्ट से भी आया, फिर रिव्यू के लिए उसको वफाकी शरीय अदालत। जब घुमाया जाता है, नीयत ठीक ना होना तो चीज़ें घुमाई जाती हैं, टोपी घुमाना नहीं कहते। वरना आईन कानून सारा के सारा मौजूद है, और हुक्मरानों के मफाद में जो आईन का एक नुक्ता भी है ना, उसको वो बड़े बड़े मुँह वाले वकील लेके आते, ये देखो जी आईन में लिखा हो जाए, आईन में तो ये लिखा हुआ है सूद के बारे में सारा, और उसी के मुताबिक शरीय अदालत ने फैसला दिया, उसी के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट शरीयत बेंच ने फैसला दिया। टस से मस नहीं हो रहे, चोर दरवाजे तलाश करते रहे। और ये याद रखिए एक चीज़ आपको बताऊं कि जितना मैंने पढ़ा कुरान और सुन्नत को, सिर्फ दो चीज़ें बड़ी ख़तरनाक मैंने देखी। एक तो कुरान में ये आया कि जो सूदी लेन देन से बाज नहीं आता तो उसका अल्लाह के साथ ऐलाने, अल्लाह रसूल के साथ कोई वो जंग जीत सकता है, होंगे नहीं। और दूसरा हदीस में है, याद रखिए, मन आदा ली वलियन फकत आज़न्तुहु बिल हर्ब। हदीस कुदसी है, याद रखिए कि हुज़ूर अस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि जो मेरे किसी वली नेक
متقی پرہیزگار انسان کے ساتھ عداوت اور بغض رکھے گا، فقط آزنتہ بالحرب، میرا اس کے ساتھ اعلان جنگ ہے۔ اس لیے اللہ کے کسی نیک بندے کے ساتھ، اللہ کے کسی ولی کے ساتھ بغض نہیں رکھنا، عداوت اور دشمنی۔ قرآن میں سود کے بارے میں فرمایا اور حدیث میں، بخاری مسلم کی حدیث ہے، اس میں یہ آیا ہے۔ اس لیے کسی، آپ کہیں کون سے نیک بندے بھائی مسجد میں جو نماز پڑھنے آتے ہیں وہ کون ہیں؟ نیک بندے، اللہ کے ولی۔ یاد رکھیے کہ کتنے لوگ ہیں، مسجد کا دروازہ ان کو معلوم۔ اس لیے جو مسجد آتا ہے اس کی قدر کریں، بھائی یہ ہمارا اللہ کا نیک بندہ ہے، عبادت کرنے آیا، دین کے ساتھ مناسبت، اللہ کے گھر آیا ہوا۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نفرتیں نہ پھیلائیں، کم از کم یہ مسجد وہ جگہ نہیں ہے۔ آج کل تو ہمارے نوجوان تو بڑے نازک مزاج ہیں، تو اب یہ جو ہمارے بزرگ ہیں وہ جو ہے نا شاید خیال نہیں رکھتے۔ ایک کچھ سال پہلے ایک نوجوان آ کے پہلے بیٹھا ہوا تھا، دیکھیے جو پہلے آ کے بیٹھ جائے جگہ اس کی ہو گئی۔ ایک بزرگ آئے، اس نوجوان کو اٹھایا، پیچھے جا کے بیٹھو۔ وہ دن، آج کا دن، وہ نوجوان مسجد میں نظر نہیں آتا۔ اس نے کہا غلطی ہو گئی، مسجد آ گیا تھا، یہاں بابوں کی حکومت ہے۔ اس کے بعد پھر نہیں، مسجد نہیں آتے۔ اب دیکھیے وہ بابا جی کتنا گناہ کر چکے ہیں کہ ایک بندے کو مسجد سے کیا کر چکے ہیں، متنفر کر چکے ہیں۔ کسی کو بھی، لیکن بچے تھوڑے نازک مزاج ہوتے ہیں، لاڈلے ہوتے ہیں نا جی، وہ کہتے ہیں مسجد آ گئی تو پروٹوکول ملنا چاہیے۔ اب حالانکہ یہ اللہ کی عبادت کی جگہ ہے، پروٹوکول کی جگہ تو نہیں ہے۔ اس لیے بزرگوں سے گزارش یہ ہے کہ وہ بزرگی کا احترام خیال رکھیں، اور جو مسجد میں آئے اور نوجوان خصوصاً آئے ان کو جگہ دیں، بھائی آگے آ جاؤ، ادھر بیٹھو، شاباش مسجد آ گئے۔ کیونکہ نوجوان آج کل مسجد نہیں آتے، کسی اور جگہ چلے جاتے ہیں۔ آج کل تو بہت ساری دلچسپی کی جگہیں ہیں، اللہ کا شکر ہے مسجد آ رہے ہیں۔ یہ بھی کہنے کا مطلب یہ کہ جو مسجد آ گئے، سفید ریش ہیں، بزرگ ہیں، نمازی ہیں، سب اللہ کے ولی ہیں۔ کسی کو تنگ نہیں کرنا، پریشان نہیں کرنا۔ مسجد کوئی گپ شپ کی جگہ نہیں ہے، عبادت کی جگہ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس صحابی سے، کہ ابو داؤد شریف میں یہ روایت موجود ہے، حضور نے مسجد کا نصاب بتایا ہے، فرمایا کہ بھئی یہاں نماز ہوگی، نماز ہوگی، قرآن پاک کی تلاوت ہوگی، اور ذکر اللہ، اللہ کا ذکر ہوگا۔ یہ تین کام ہوں گے، کوئی چوتھا کام نہیں ہے۔ اس کا نصاب ہے، مسجد کا نصاب، کورس کیا کرنا ہے یہاں آگے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہے۔ تو اب یہاں بیٹھ کے دنیا جہان کے، امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے، فلاں جگہ، نہیں نہیں یہ چیزیں نہیں ہیں، ان کے لیے الگ جگہ ہیں، موجود ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ کہ دو چیزیں میں نے دیکھی ہیں قرآن میں۔ سود کے حوالے سے اللہ نے فرمایا جو سود سے باز نہیں آتا اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے۔ حدیث میں، بخاری شریف کی حدیث میں، اللہ کے رسول نے حدیث قدسی بیان کی، اللہ نے فرمایا کہ جو میرے نیک بندے ولی کے ساتھ، نیک متقی پرہیزگار انسان کے ساتھ بغض، عداوت، دشمنی رکھتا ہے، خار رکھتا ہے، اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے۔ اس لیے کسی نیک آدمی کے ساتھ کوئی دل میں کوئی خارش، کوئی خار نہ رکھے، نصیحت یہی ہے۔ بات سود کے حوالے سے ہو رہی تھی۔ اب دیکھیے سود کھانے والے پر خدا کے لئے اللہ کی رحمت سے دور، اگر قوم سود کھا رہی ہے تو قوم اللہ کی رحمت سے دور۔ ہمارے ایک دوست جو ہے نا بھائی، وہ بنا رہے تھے، کوئی مارکیٹ بنا رہے تھے، پلازہ بنا رہے تھے، اچھا بھلا چل رہا تھا کام۔ چار بھائی، ایک بھائی نے کہا کہ بھائی بینک سے سود کے اوپر پیسے لیتے ہیں، وہ دو چار منزلیں اور ڈالیں گے، ترقی ہوگی۔ کیا ہوگی؟ وہ ایک بھائی ہے، وہ ہمارے جاننے والے جمعے کے ساتھی، انہوں نے مجھ سے بات کی، میں نے کہا خبردار، یہ سود لے کے، سود کھا کے کوئی جو ہے نا بھائی کامیاب
नहीं हुआ है, ये तो खुदा के साथ ऐलाने जंग है। एक भाई थोड़े तेज थे, वो कहने लगे, जब भाइयों ने उनको, बुजुर्गों ने उनको कहा कि जी मौलाना साहब साहब ने मशवरा किया, उन्होंने कहा सूद बैंक से सूद पे पैसे नहीं लेने, कहने लगे मौलवियों को क्या पता कारोबार क्या होता है। हालांकि मैं वो मौलवी हूँ जो जामिया अशरफिया में इस्लामिक फाइनेंस तिजारत पढ़ाता हूँ। अब वो सारे मौलवी तो एक जैसे नहीं होते ना, अब उसको पता नहीं है। किताबुल बुयू याद रखिए, जामिया अशरफिया में किताबुल बुयू यानी तिजारत बया, जो जिसका यहाँ जिक्र आपके सामने आ गया, अहल्लल्लाहुल बया खरीदो फरो जायज़ ना जायज़ तरीके, हराम हलाल तरीके, जिसको आजकल इस्लामिक फाइनेंस कहते हैं भाई, तिजारत के हैं, खरीदो फरोख्त के हैं, इस्लाम के साए तले, वो सारा मैं ही पढ़ाता हूँ। साहब ने फतवा कसा, जिसको कुछ पता नहीं है, ना मूछे ना दाढ़ी के, मौलवियों को कारोबार की क्या पता। भाई मैं कारोबार ही पढ़ाता हूँ, लेकिन नहीं, मौलवियों को एक दफा बदनाम कर चुके हैं। बस उलमा भाई सब एक जैसे नहीं होते जी। हुआ ये कि उसके बाद फिर याद रखिए, वो सारा के सारा निजाम दरहम बरहम हो गया, या हम बैठ के सही बात बता, सड़क पे आ गए चारों भाई, सड़क पे आ गए। मैंने कहा क्यों जी, मौलवियों को तिजारत का क्या पता। भाई हमें चालाकियाँ नहीं आती हैं, लेकिन हलाल हराम का हमें पता है। हमें मौजूदा दौर के चालाकियाँ, धोखे, फरेब, ये चीज़ें नहीं आती, ये तो यकीनी बात है, लेकिन हलाल हराम तिजारत के तरीके, कारोबार के तरीके, बिजनेस के उसूल, वो हमें आते हैं, हमें पता है, वो चाहे बता सकते हैं। सड़क पे आ गए, अभी तक नहीं संभले, 15-20 साल हो गए अभी तक लड़खड़ा रहे। फिर मेरे पास आए, दुआ करें। मैंने कहा दुआ से ये काम सीधा नहीं होगा, क्योंकि अपने अपने प्लाजे में अच्छी भली दुकान है, कोई किराए पर लेने के लिए तैयार नहीं है, खरीदना तो दूर की बात है। जितनी जगह पे वो दुकान, 12 किनाल जगह पे वो प्लाजा बना था, अब भी मेरे ख्याल कोई 6-7 अरब रुपए उस जगह की कीमत है। अगर वो 6-7 अरब रुपए में जगह ही बेचते ना, वारे न्यारे होते, रुपए उनके पास नहीं है। घर बिक गए, क्या हो गए, सड़क पे आ गए। जिसने ये कहा था वो तो उसका घर जरूर बिका है, सड़क पे आया हुआ है, किराए पे इधर उधर मारा मारा फैला है। ऐसी बात नहीं करते उलमा को क्या पता। ओ भाई हलाल हराम का पता है, और चालाकियां शायद हमें पता, फरेब धोखे फ्रॉड हमें पता ना हो, जायज ना जायज का अल्हम्दुलिल्लाह 40 साल हो गए यही काम करते हुए, हलाल हराम कुरान और सुन्नत में जहां कहीं, जायज ना जायज तरीके। उसने ऐसी बात की, अल्लाह ने क्या किया उसके साथ, देखा। किसी को शक हो तो बाद में मिल ले, नाम बता दूंगा हजरत का, घर बिक गया उसका, किराए पर वहां भी नहीं ठहर पा रहा, रिश्ते खत्म हो गए, बर्बादी हो गई सूदी लेन देन की वजह से। हमने तो नसीहत करनी है भाई, हमने तो समझाना है। मेरे पास बैठने उठने का यही फायदा होगा कि जहर खाने से मना करूंगा, खैरखाही यही, मजहबी पेशवा का क्या काम होता है, क्या ख्याल है आपका? आप तो समझते हैं ना, मजहबी पेशवा का काम ये होता है कि भाई लड़ाना लोगों को, भाई है फिरका वाराना, जंग करवाना। नहीं नहीं, इसका काम ये नहीं, इसका काम नसीहत है, खैरखाही है, अल्लाह के हुक्मों, अल्लाह के रसूल के हुक्मों पर चलने का तरीका बताना है, जायज ना जायज, हलाल हराम, जहर हराम जहर है उससे बचाना है, दिलों को जोड़ना है, नफरतें खत्म करना है भाई, ये हमारा काम है, मजहबी पेशवा का ये काम है। मुसलमानों में मोहब्बत पैदा करना, कितनी मोहब्बत होनी चाहिए। याद रखिए कि जब कोई मुसलमान, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
कि अर्श के साए में कितने लोगों को, 7 लोगों को अर्श के साए में जगह मिलेगी। कहाँ पे? कोई साया नहीं होगा। यहाँ तो भाई धूप हो, साया कोई ना हो, छोटा सा साया हो, वहाँ एसी लगा हुआ है, ठंडी ठंडी हवा, सारे भाग के उधर जाएंगे कि नहीं? अर्श के साए में ठंडी ठंडी एसी की हवा चल रही होगी भाई। साए क्या मतलब? अर्श के साए में जगह मिल गई तो फिर आगे जन्नत में भी क्या मिल जाएगी? ये तो पहला स्टेप है उसका। वो 7 बंदे, आज मैं सिर्फ एक काम को बता रहा हूं, वह रजुलानी तहाबा फिल्ला इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि। फरमाया वो 2 मोमिन बंदे के जो आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत करते हैं अल्लाह के लिए, एक दूसरे के पास बैठते हैं, खाना खाते हैं, चाय पीते हैं, गपशप करते हैं अल्लाह की रजा के लिए, भाई मोमिन समझकर। कोई तिजारती या कारोबारी या बिजनेस जो है ना भाई खाना नहीं है, मोमिन भाई मुसलमान है, नेक आदमी, उससे मैं भी कोई नेकी सीखूं, एक दूसरे के पास बैठते हैं और उसी अल्लाह की रजा खुशी को लेकर एक दूसरे से जुदा होते हैं। फरमाया इन दोनों को अल्लाह के अर्श के साए में जगह मिली। एक मुसलमान से मोहब्बत कर कितनी बड़ी बात है। हम तो सिर्फ नमाज को नेकी समझते हैं। आप कहेंगे मुसलमान किधर हैं जी? भाई मुसलमान आपके घर में आपके वालिद मुसलमान हैं, यकीन करें आपके वालिद मुसलमान हैं, आपके भाई मुसलमान हैं, आपके हमसाए मुसलमान हैं, मस्जिद में आओगे मस्जिद के नमाजी मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। काला नीला पीला फलां भाई हनफी शाफी हो गया देवबंदी बरे, भाई इनकी कोई वो नहीं है, ईमान की कदर मोमिन मुसलमान बस, मोहब्बत करें उसके साथ, मिलने जाएं एक मुसलमान को उसके घर में, आजकल वक्त ही कोई नहीं, मुसलमान से मिलने जाएं उनके घर, मुलाकात करने, उनकी खैरियत पूछने के लिए। हदीस शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रास्ते में अल्लाह एक फरिश्ता खड़ा कर देते हैं, वो फरिश्ता उसे पूछता है कि किधर जा रहा हूँ? फलां से मिलने जा रहा हूँ। कोई कारोबारी लेन देन है? नहीं। कोई और गरज है? कोई और काम है? कहते नहीं, मुसलमान भाई है, उससे सलाम दुआ, उसकी खैरियत मालूम कर लूँगा जी। कोई खिदमत हुआ वो भी, नहीं तो कम अज़ कम दुआ ही दे दूँगा, मुझे उनसे सिर्फ ईमान की वजह से मोहब्बत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह उस फरिश्ते से फरमाते हैं कि जैसे ये अपने मुसलमान भाई से मोहब्बत करता है, मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ। एक दूसरे से मिलने थोड़ा सा वक्त हफ्ते में कम अज़ कम निकाल लें, भाई से मिलने जाएं, दोस्त से, मुसलमान दोस्त से मिलने जाएं, कोई नेक बंदे से मिलने मुलाकात करने जाएं। बात हो रही थी सूद के हवाले से, खाने वाले पर भी लानत, खिलाने वाले पर भी, अल्लाह की रहमत से दूर। ये एक मिसाल मैंने आपको बताई, अल्लाह की रहमत से दूर होके क्या हुआ? पूरा प्लाजा बैठ गया, घर बिक गया भाई, किराए पर आए उससे भी गए भाई, लुढ़कते ही जा, अभी भी लुढ़कते जा रहे हैं, रिश्ते बर्बाद हो गए। क्यों? अल्लाह के साथ ऐलाने जंग। और फिर ये याद रखिए, लानत यही है, अल्लाह के अल्लाह की रहमत से दूर हो गए। उसके लिखने वाले पर भी लानत है, इसलिए कहते हैं ये जो सऊदी बैंक के जितने मुलाजिम हैं सबके ऊपर लानत है, क्योंकि ये सारे उसी काम में कोई दस्तावेज बना रहा है, कोई डॉक्यूमेंट बना रहा है, कोई ले रहा है, कोई दे रहा है, कोई फलां कर रहा है। हमारे उलमा जो फरमाते हैं ना कि भाई सऊदी बैंक की मुलाजमत जायज नहीं, तो अगले कहते क्यों जी, कि कोई कहाँ आया हो? यही हदीस है इसके लिए, हम पढ़ते ही नहीं दीन को। अल्लाह के रसूल के हुक्म के खिलाफ वर्जी करेंगे, हम मुसलमान हैं। रबीउल अव्वल में एक मरतबा खाना तकसीम कर दिया, इस्लाम पूरा हो गया, उसके बाद बैठ गए भाई। हलाल और हराम की तमीज, मुसलमान और काफिर में यही फर्क। मैं ये सूद के हवाले से बात इसलिए कर रहा हूँ कि तबीयत बड़ी हशाश बशाश है। एक तो सफ़र से आया हूँ, पहाड़ी इलाके का सफ़र करके चित्राल है ना,
उसकी वजह से भी तबीयत हशाश बशाश है। वापस आया हूँ तो हुकूमत की तरफ से ये ऐलान आया कि जी जो वफाकी शरीय अदालत के ख़िलाफ़ हुकूमत ने अपील दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में, कि वो हुकूमत अब वो अपीलें वापस लेके वापस लेना चाहती है। समझ गए कि नहीं? कम अज़ कम अल्लाह रसूल के साथ ऐलान जंग से तो हुकूमत क्या आ गई, बाज़ आ गई। अच्छा काम कोई करे हमें अच्छा लगता है। अब देखिए आपको याद होगा 93 में गालिबन वो शरीय अदालत का फैसला आया, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में उसके खिलाफ हुकूमत ख़त्म हो गई ऐलान जंग। अभी फैसला है शरीय अदालत का तो हमारे जो रियासत मदीना वाले बुज़ुर्ग हैं तो उनकी हुकूमत थी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये अपीलें दायर की थी स्टेट बैंक के ज़रिए से शरीय अदालत के फैसले के ख़िलाफ़। जैसे ही अदालत में हुकूमत ख़त्म हो गई ऐलान जंग। तारीख से सबक हासिल करें, वतिलका अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास। सबक कोई हासिल नहीं करता उनकी हुकूमत क्यों? फाजनो बिहरबी मिनल्लाह व रसूली। सूद को हलाल करार देने की कोशिश याद रखी, अल्लाह के साथ ऐलान जंग है और ये जंग को जीत नहीं सका। पहली मरतबा नवाज शरीफ नहीं जीत सका, अब इमरान खान नहीं जीत हुकूमत गई। कहते हैं अमरीका ने ये किया, फलान फौज ने ये किया, फलान ने ये किया, फलान ने मेरी मुखालफत की। कुछ चीज़ें जाहिर में नज़र आती हैं, इस दुनिया का एक जाहिर है और एक बातिन है। कुछ चीज़ें आपको आंखों से वो जाहिर है आंखों से नज़र, कुछ चीज़ें यहाँ पर याद रखिए बातिन है। सूद के खिलाफ आपने सूदी शरीय अदालत के फैसले के खिलाफ आपने अपील की, हुकूमत गई। हमारी तशरीह ये हुकूमत क्यों गई? अब इन्हों ये अपील वापस ले रहे हैं, हमें बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, कोशिश करें। शरीय अदालत ने भी ये नहीं कहा कल ख़त्म करो, क्योंकि ये कोई आसान काम हम समझते हैं इस चीज़ को, हम पढ़ाते हैं इस चीज़ को, इस चीज़ को लोगों को समझाते हैं, हमारा काम ही है, आसान काम नहीं है। 5 साल की मुद्दत शरीय अदालत ने दी है, उस 5 साल के अरसे में जद्दोजहद करें, कोशिश करें। लेकिन याद रखिए सिर्फ हुकूमत कह रही है कि अपीलें हम वापस ले लेंगे, उसके बाद क्या होगा? अभी तक उसके उसके बारे में कोई बात, काम तो उसके बाद है, उसका कोई रोड मैप, उसका कोई तरीका कार, कैसे जो है ना भाई इसको, ये जो सूदी हमारे के सहारा, याद रखिए सूद में लतपत हुए पड़े, सूद को कैसे निकालें इस मईशत से, उसके लिए कोई तरीका कार वजा करें, कोई रोड मैप दें, उसके ऊपर फिर पहली ईंट रखें, पहला कदम रखें। इसलिए कहते हैं कि पत्थर के ऊपर जो पानी गिरता रहता है तो पत्थर में भी क्या हो जाता है, सुराख। कहते हैं ये आखिरी जो कतरा गिरा है इसका जितना किरदार है तो पहले कतरे का भी उतना ही इस सुराख करने में। कोई तरीका कार बताएं, आगे चलें, दुआएं आपके साथ हैं। देखिए हुकूमत अच्छा काम करे, हमारी दुआएं उसके साथ, किसी की भी हुकूमत हो, क्योंकि हम तख्त व ताज के झगड़े में नहीं हैं, हम इस्लाम की इशाअत, इस्लामी निज़ाम, इस्लामी माशरा, लोगों को हलाल खाने की तरफ ले जाने में हम मौजूद हैं। जो भी कदम उठाएगा हमारी दुआएं उसके साथ हैं, अल्लाह इनको कामयाब करे। लगता है इनकी हुकूमत आगे चलेगी क्योंकि ऐलान जंग से बाज आए ऐसा मुझे तो लगता है, देखें आगे अंदाजे ही हैं। अगर ये बाज ना आए थे और अगर रोड में अपना दें सिर्फ धोखे के तौर पर कर रहे हैं लोगों को खुश, फिर इनका भी कोई हाल नहीं, फिर इनकी भी हुकूमत जाएगी, तमाशा ऐसा लगता रहेगा। दिल से अच्छी नीयत के साथ इसको करें, उम्मत को, पाकिस्तान के 22 करोड़ मुसलमानों को आप हराम खाने से बचाएं, इससे बड़ी नेकी और कोई नहीं होगी। हमारी नमाजों में जान नहीं है, रूह नहीं है, हमारे रोज़े पे जान है, हमारे हज हज करके वापस आते हैं वही काम जो पहले कर रहे थे, फ़र्क ही नहीं पड़ता। क्यों? इसलिए कि हलाल और हराम, ग़िज़ा में फ़र्क है भाई।
غذا کا اثر پڑتا ہے, خون جو بنتا ہے. بعض آتے نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا, ارے اللہ کے بندے مسلمان ہوتے ہوئے نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا, پوچھنا پڑتا ہے کہ کھاتے کیا ہو. کہتے ہیں جی چھوٹا گوشت کھاتا ہوں. نہیں نہیں بھائی, چھوٹے گوشت کی بات نہیں ہے, حلال کھاتے ہو. کہیں سودی لین دین تو نہیں کر رہے, کہیں رشوت تو نہیں لے رہے, کوئی کرپشن تو نہیں کر رہے, خیانت. لازمی بات ہے پھر تو نہ دعا قبول ہوتی ہے, نہ نماز قبول ہوتی ہے, نہ ہمارے جو نہ بھائی اعمال کے اندر کوئی نور پیدا ہوتا ہے, کوئی نہ برکات نازل ہوتی ہیں. بہرحال ایک بات یہ خوشی کی تھی میں نے کہا آپ کے سامنے رکھوں کہ سود کے حوالے سے جو بات کی گئی ہے کہ بھئی ہم وہ اپیلیں واپس لے لیں گے. اللہ تعالیٰ ان کو ہمارے حکمرانوں کو ہمت دے, توفیق دے. اللہ اپنے دین کی خدمت کا کام لینا چاہے وہ کسی مولانا کا محتاج, وہ کسی سے بھی دین کی خدمت کا کام لے سکتا ہے. اللہ رب العزت ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے, ہم سب کو حرام سے محفوظ فرمائے, حلال کھانے کی اللہ ہم سب کو توفیق. مسلمان کا کام زیادہ کھانا نہیں ہے, مسلمان کا کام حلال کھانا ہے. اللہ اس کی ہمیں توفیق عطا فرمائے.